मतलब हमारे बीच जो था वो एक छलावा, सिर्फ एक दिखावा ही था बस, जो एक गर्म खून जवान लौंडे के आने से ही बिखर गया। गर्म खून? सच में? आपको हमारी ये ट्रू लव स्टोरी चाहे कितनी भी अजीब क्यों ना लगे, पर यही हमारी किस्मत है। हम भी अपने पिता की बीवी के पीछे पड़ जाते, अगर हमें उनसे प्यार हो जाता। हम किसी भी चीज की परवाह नहीं करते, हम अपने सारे पारिवारिक बंधन तोड़ देते अपने प्यार को, अपनी मोहब्बत को हासिल करने के लिए। खुश रहो हमेशा। Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклу.